लड़की के साथ हो जाता है हमारा एक्सीडेंट, बेचारी कीचड़ में गिर जाती है और लुट जाती है। तो अगर आपको जानना कौन है तो आगे ब्लॉग देखिए। हम तीनों भाई जा रहे हैं टोचन देखने, क्योंकि आज शेर और यमराज की लड़ाई होने वाली है। बहुत दूर गाँव में जाते हैं क्योंकि हमारे भाई का गाँव यही है। हम भी ट्रैक्टर में बैठ जाते हैं, चल देते हैं टोचन ग्राउंड की तरफ। ट्रैक्टर में दच के तो बहुत लगते हैं मगर मजा भी उतना ही आता है। टोचन ग्राउंड पे पहुंच जाते हैं और इतने में ये भाई टोचन बांध देता है ट्रैक्टर में। टोचन स्टार्ट नहीं, उसके पहले बहुत सारी भीड़ हो जाती है यहाँ पर बेली चल रहा हो। इतने में हमारे भी घर से बोला जाता है तो हम भी घर की तरफ चल देते हैं और आगे देखते हैं तो एक लड़की फंस जाती है। लोग पापा की बारीक बारे में बताते हैं, मैंने आज देख भी ली। इसका तो पूरा पाँव घुस गया था कीचड़ में, फिर एक भैया इसकी स्कूटी निकाल देते और देखिए कैसी चप्पल हो गई है इसकी। और इसके सभी पापा परियों से निवेदन है धीरे स्कूटी चलाएं। राधे राधे।